स्कोर कार्ड आप कैसे चेक करोगे। आज 27 तारीख है और 27 तारीख को ही रिलीज होने की बात थी, तो आप उसका स्कोर कार्ड कैसे चेक करोगे कि आपका नंबर कितना था, कितना बढ़ा, कितना सही हुआ, कितना नॉर्मलाइजेशन किया गया, कितना परसेंटाइल किया गया, ठीक है ना। तो आपको अपना स्कोर कार्ड चेक करने के लिए सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन नंबर लगेगी, उसके बाद में आपको डेट ऑफ बर्थ देकर लॉगिन करना है। जी हाँ फ्रेंड्स, आपको रजिस्ट्रेशन नंबर लगेगी आरआरसी ग्रुप डी का, उसके बाद डेट ऑफ बर्थ देकर सर्च करना होगा। आपको रोल नंबर देकर तो आप पीटी में शॉर्ट लिस्टेड हुए कि नहीं वो चेक कर लिए, लेकिन आपको अपना स्कोर कार्ड चेक करने के लिए रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ लगेगी ही लगेगी। फिर आपको लॉगिन करके आपको यहाँ पर स्कोर कार्ड देख सकते हो। तो वो कैसे होगा ए टू जेड जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाली है। तो इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा, वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखिएगा। और इस यूट्यूब चैनल पर नए अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं तो नीचे दिए लाल बटन पर क्लिक करके जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन पर प्रेस कर क्लिक कर लीजिए, क्योंकि इसी प्रकार का वीडियो आपको हमेशा मिलती रहेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बताते हैं। तो देखिए यहाँ पर सिंपली तो आपको क्रोम ब्राउज़र में यहाँ पर biharhelp.in लिखना है और इसके यहाँ पर देखिएगा लिखा होगा ऐसा कुछ आईआरबी ग्रुप डी रिजल्ट डायरेक्ट लिंक, आपको इस पर क्लिक करना है। डायरेक्टली आपको नीचे आ जाना है, ठीक है ना। नीचे आने के बाद में यहाँ पर देखिए ग्रुप डी का जितने भी है आपको जोन थे वो सभी का रिजल्ट जो है आउट कर दिए गए हैं। और यहाँ पर कुछ जोन ऐसे बचे हुए हैं जिनका अभी रिजल्ट नहीं आया, जैसे कि यहाँ पर देखिए अहमदाबाद आउट हो गया, अजमेर आउट हो गया, ठीक है। और इलाहाबाद, बेंगलोर, भोपाल, भुवनेश्वर, बिलासपुर, चंडीगढ़, चेन्नई, गोरखपुर, गुवाहाटी, जम्मू कश्मीर, कोलकाता ये सभी आ गया। मालदा अभी नहीं आया है, मुंबई आ गया है, मुजफ्फरपुर नहीं आया है, पटना आ गया, रांची आ गया, सिकंदराबाद आ गया, सिल्लीगुड़ी अभी नहीं आया है, तिरुवनंतपुरम नहीं आया है। अब इसकी क्या करना है, ऑफिशियल वेबसाइट पर क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो फ्रेंड्स आप इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर चल जाओगे। जैसे कि देखिए यहाँ पर आरबी चेन्नई का ऑफिशियल वेबसाइट पर आ गए। आने के बाद में सिंपली नीचे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद में यहाँ पर 03/2019 लिखा हुआ है, ठीक है ना। ये तो किसी और के लिए है, आपको मतलब यहाँ पर 01/2018 लिखा हुआ है, लेकिन यहाँ पर देखिए 2000/19 लिखा हुआ है। ग्रुप डी वालों के लिए है आपको ये वाला, सिंपली यहाँ पर देखिए ये वाला आपको IRC 01/2019 लिखा हुआ, आपको इस पर क्लिक करना है, ठीक है ना। इस पर आप जैसे ही क्लिक करोगे ऊपर वाले ऑप्शन में फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट के लिए, तो यहाँ पर आपको इस प्रकार से इंटरफेस के सामने आएगा। और यहाँ पर देखिए ये ओपन हो रहे हैं। ओपन होने के बाद मैं बता रहा हूँ। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, आपको जो मतलब स्कोर कार्ड की बातें जो कही गई थी वह 27 तारीख को रिलीज होना था। और यहाँ पर देखिए 27 तारीख को रिलीज होना है, ठीक है ना। लेकिन अभी तक नहीं आया, अभी सुबह सुबह ही हुआ है। अभी जो है आपका यहाँ पर 27 तारीख को शाम के 6 बजे लिखा हुआ है, इसलिए आपको लिंक एक्टिवेट जो किए जाएंगे 27 तारीख को शाम के 6 बजे आपका लिंक जो है एक्टिवेट कर दिए जाएंगे। और 1 जनवरी तक आपका यह रहेगा, यहाँ से आप स्कोर कार्ड जो है 1 जनवरी तक देख सकते हैं रात को 12 बजे तक, ठीक है ना। तो यही आपको इस वीडियो में नोटिफिकेशन बताया गया है, तो आप लोग अभी घबराए नहीं। जैसे ही लिंक एक्टिवेट किया जाएगा मैं तुरंत वीडियो बना के सूचित कर दूंगा इसी यूट्यूब चैनल पर कि कैसे आप स्टेप बाय स्टेप चेक कर सकते हो बहुत ही कम समय में, ठीक है ना। तो ए टू जेड जानकारी आपको यहीं से मिलती रहेगी, इसलिए इस यूट्यूब चैनल के साथ जो है ना सब्सक्राइब करके साथ ही साथ बेल आइकन पर प्रेस कर